असल बसमिल किसी साबिर व शाकिर और आयालदार शख्स की बीवी बड़ी बदजुबान और नाशोक थी जिसकी वजह से वो साहिब ईमान सख्त परेशान रहता था ये चनाचे एक मरतबा दो तीन रोज़ तक कुछ खाने को मैसर ना आया तो उस औरत ने अपने शोहर को कुछ सख्त वस्त कहा कि बाल बच्चे भूख से मर जाते हैं और तू घर में बैठा है कुछ तो शर्म कर कमा कर ला और बच्चों की मुसीबत दूर हो ये सुनकर शोहर कहने लगा कि खुदा की बंदी रात के वक्त शोर गुल न मचा सुबह को कुछ मजदूरी करके लाऊंगा और जो कुछ उजरत मिलेगी तेरे सामने ला कर रख दूँगा चुनाचे जब वो अल्लाह का बंदा सुबह को मजदूरी करने गया तो किसी ने उसकी बात न सुनी बाकी सब मजदूर अपने अपने काम पर लग गए जब उस बंदे बंद खुदा ने यह हाल देखा तो जंगल में जाकर इशा तक इबादत इलाही में मशगूल रहा और रात को चुपके से घर जा पड़ा कि खाली हाथ देख कर खुदा जाने औरत क्या तूफ़ान बर्पा करेगी सुबह उठ कर फिर कहीं से मजदूरी कर लाऊँगा रात को जब औरत की आँख खुली तो कहने लगी मियाँ अब तक कहाँ थे और क्या कमा कर लाए उसने जवाब दिया मैंने जिसकी मज़दूरी की है वो बड़ा रहीम और करीम है उसने कल को मजदूरी देने का वादा किया है उस पर औरत ने झल्ला कर कहा हमारे बाल बच्चे भूखे मर रहे हैं और आप वादा करते फिरते हैं फिर सुबह को वो शख़्स मजदूरी के लिए गया मगर खुदा की शान फिर भी उसको किसी ने ना पूछा और वो मजबूर होकर उस मकाम पर जंगल में इबादत इलाही और गिरिया वजारी में इशा तक मस, मसरूफ रहा बड़ी रात गए जब डरते डरते घर में आया तो औरत कहने लगी दोनों दिन की मजदूरी लाए हो इस बे बेचारे ने घबरा कर कहा आका ने तीन तीनों दिन की मजदूरी देने का वादा किया है ये सुनकर औरत आग बगुला होकर कहने लगी अपना भला चाहते हो तो सुबह तीनों दिन की मजदूरी ले कर आओ वरना मुंह न दिखाना सुबह को उस औरत ने एक थैली उसके मर्द के हवाले करके कहा तीनों दिन की मजदूरी उसमें ला ले आना और ख़बरदार खाली हाथ घर न आना उस बंदे के खुदा की नज़र आलम इसबाब से उठ कर मुस्तब की तरफ जा पड़ी और उसी वक्त सीधा जंगल में जाकर इबादत इलाही में मशगूल हो गया और बहुत रात गए औरत के खौफ़ से उस थैली में रेत भर लाया कि रात को हैला से गुजर जाएगी और रात के तराने की आफत से बच जाऊंगा इसलिए उसने थैली डालकर वापसी का इरादा कर लिया मगर अचानक घर से ऐसी खुशबू आई जिसने दिलो दिमाग को मअतर कर दिया और वो औरत खुश होती हुई घर से निकल आई उस खुदा के बंदे ने उससे दरियाफ़ किया कि यह क्या मामला है कहने लगी अंदर चल कर इसकी हकीकत सुनो और खुदा का शुक्र अदा करो यकी यकीन तुम सच कहते थे तुम्हारा मजदूरी देने वाला भी सच्चा है वाकिया ये है कि मैं बच्चों को खाने पीने की फ़िक्र में मदहोश बैठी थी अचानक किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी मैंने जाकर देखा एक सब्स पोश सवार दरवाजे पर खड़ा कह रहा है ले अपने शोहर के तीन दिन की मजदूरी ले ले और अब उसको ऐजा न देना और उससे कह देना कि जिस कदर तूने मजदूरी की थी उस कदर इजरत मिल गई ज़्यादा करता तो ज़्यादा पाता आइंदा इसका ख्याल रखना बस तबाक इसने दिया है जिसमें पचास दरम हैं और दम बदम उसकी खुशबू दिलो दिमाग को मअतर कर रही है ये सुनकर वह बंदा खुदा गरिया वजारी के साथ खुदा की हमदोसना में खो गया औरत उसका शिकस्ता हाल देख कर हैरान रह गई कि बार खुदा ये क्या मामला है खुशहाली में ये परेशान हाली कैसी चुनाचे जब होश आया तो उसने बताया कि एक नाशुरी औरत हकीक़त यह है कि तीनों दिन मैंने किसी की मज़दूरी नहीं की बल्कि दिनों रात इबादत इलाही में मशगूल रहा रात को आकर तेरे खौफ से हैला कर देता आका ने कल मजदूरी देने का कहा मगर मेरे मालिक हकीकी ने अपने गुलाम को सच्चा कर दिखाया तेरी रात दिन की आफत से मुझे निजात दे दी उस पर जितना भी शुक्र अदा करूं कम है देख आज मैं इस थैली में तेरे डर से रेत भर कर लाया हूं। तू इसको खाली कर ले और रेत को फेंक दे जब उसकी बीवी ने चाहा कि रेत खाली करे तो देखती है कि वो रेत तो ऐसे जरो जवाहरात से पुर है जिनसे तमाम घर रोशन हो रहा है ये हाल देख कर उस मर्द साले ने अपनी तमाम उम्र खुदा की शुक्र गुजारी में गुजार दी अल्लाह जो बंदा अल्लाह पर भरोसा करके उसकी अतात और फरमाबरदारी में मसरूफ रहता है इसी तरह अल्लाह ताला गैब से उसकी मदद करता है अल्लाह ताला सबको भी इस वाक्य से सबक हासिल करके उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए आमीन सुम आमीन